जैसे कि हम लोग जानते हैं मीडिया में रिपोर्ट आई थी जिसके कि अंतर्गत तिरुपति बालाजी का जो मंदिर है उसके अंदर श्रद्धालु ने लगा था उनको कि जो क्वालिटी जिस तरीके की प्रसाद की बनती है वो एक स्पेसिफाइड स्टैंडर्ड के मुताबिक नहीं बन पा रही है इसी चीज को ध्यान में रखते हुए मंदिर का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने डिसाइड किया था द्वारका मंदिर के एडमिनिस्ट्रेशन ने कि यहां पर जो भी प्रसाद है उसको एक रेगुलेटेड तरीके से चेक किया जाएगा और इसलिए जामनगर से फूड और ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की टीम 25 तारीख को हमारे पास आई थी और उनके ऑफिसर्स ने यहाँ पर आके जो भी मंदिर में प्रसाद बनता है उसको तसली से चेक किया है जिसके अंदर उन्होंने घी के आटे के मैदे के और जितने भी इंग्रेडिएंट्स प्रसाद में यूज होते हैं तो उसके सैंपल्स लिए हैं और वो सैंपल्स को यूज़ करके तकरीबन एक पंद्रह दिन में इसकी रिपोर्ट आ जाएगी और रिपोर्ट आते ही इसके अंदर जो भी कमी पेशिया है उसको हम आपको बता देंगे और मेरा जब तक एक्सपीरियंस है और मैंने जितनी बार मंदिर को विजिट किया है मैं पूरी तरह से कॉन्फिडेंट हूँ कि मंदिर के अंदर जिस तरीके की सामग्री यूज होती है और जिस तरीके से खाना बनाया जाता है उसके अंदर फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट को कोई तो भी कमी पेशी नजर में नहीं आनी चाहिए थैंक यू यूगता ठाकुर जी मंदिर में श्री द्वारकाधीश जी मंदिर में सौ रूपया करीब एक हजार रूपया भोग તે સંપૂર્ણ ભોગમાં મંદિરમાં જ બને છે અને તેની કાળજી પૂરેપૂરી રાખવામાં આવે છે જેમાં જે રો મટીરિયલ હોય છે એ પૂરેપૂરું શુદ્ધતાવાળું હોય છે આઈએસઆઈ માર્કાવાળું હોય છે અને તેનું વખતો વખત ફૂડ એન્ડ ડ્રગ્સ દ્વારા એનું પરીક્ષણ કરવામાં આવે છે